अस्सलामुअलैकुम मेरे तमाम व्यूअर्स। गुड मॉर्निंग। वेरी हैप्पी गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? ठीक हैं? अच्छा जी, ये सुबह सुबह की थोड़ी सी शेयरिंग है आपके साथ। तो बड़े प्यारे बर्ड्स थे। ये डॉगी आया है तो डॉगी मेरे पास खड़ा हो गया। तो मैं डर गई। वो मुझे देख के डर गया। एंड देन जब उसने देखा कि यार ये तो कोई कैमरा है और इसे स्टिल खड़ा ही होना है, I तो love फिर मैं चला birds. जाता हूँ। तो फिर वो चला गया। और इधर जनाब कोई आवाज़ थी परिंदे की, आप सुने? वेरी प्लेजेंट मॉर्निंग। होप यू गाइस लाइक